ये चलिए दोस्तों, वो देखें दोस्तों, मिल भी गए, दोनों मिल गए। वो देखें और मिल भी गए। वैसे भी देख पूछ भी ऐसे हाँ देख अरे भाई देख मिल गए ना। मिल गए। देखो दोनों यार साथ बैठ रहे हैं दोस्तों। वो देखे ना, असल वो में देखें। जब ये उड़े थे ये भी साथ हो गए हाँ साथ तो थे ना। भाई, तो वो देख कैसे वो female फार्म साथ हाउस में जाते। था, वो फार्म हाउस में था और वो जो फीमेल वो उधर थी। तो पता नहीं ये दोस्तों वो कैसे मिल देखे गए। दोनों को दोनों जो हमारे जो लापड़ा वो साथ बैठ चुके हैं। वो देखे जहाँ बैठते हैं अभी साथ बैठते एक साथ। हैं। तो जो हमारा मेल जो ना बहुत ज्यादा परेशान था, तो वो हर वक्त आवाजें लगाता रहता। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो फीमेल है ना वो हमें जो है मिल गई। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब? तो उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग ठीक होंगे और अल्लाह ताला के फजल करम से बिल्कुल ठीक होंगे। तो दोस्तों आज नया खुशी खबर है कि हमारे जो कल लव बर्ड निकले थे, तो मेल जो है ना वापस आ चुका और फीमेल जो है ना हमारी गुम हो गई थी। तो वो जो है ना एक बंदे के पास है, तो उसने कल जो है ना वो पकड़ी थी। तो उनके घर के जो है ना करीब जाकर बैठी, तो फिर जो है ना उसने पकड़ ली थी। तो फिर मुझे एक और बंदे ने कॉल किया कि यार आपकी पैरेट, तो मैंने उसको बताया था फ़ोन करके यार जो पैरेट हम लेकर आए थे लव बर्ड वाले, तो वो जो है ना दोनों के दोनों उड़ गए। तो उसने मुझे फ़ोन करके बताया फिर शाम को कि आपकी पैरेट जो है ना एक बंदे ने पकड़ी हुई है। तो अभी ना मैं तैयारी कर उधर जा रहा हूँ, देखते हैं कि वो बंदा देता भी है या नहीं देता। तो अभी चलते हैं उधर। तो मैं ना कोई जाली वगैरह लेता हूँ, अगर उसने दे दी तो फिर जो है ना केस में लेकर आएंगे। तो ये देखें, ये लेकर चलते हैं नेट, तो इसमें जो है ना हम अपनी पैरेट को लेकर आएंगे। तो अभी चलते हैं उस साइड पर और देखेंगे वो हमें देते भी हैं या नहीं देते। दोस्तों मैं जा रहा था उस साइड पर, तो रास्ते में आया और देखा कि आसिम भाई ने जो ना बहुत सी मछलियाँ इधर पकड़ी हुई। कहाँ से पकड़ी भाई? यहाँ से। ये दोस्तों इधर से जो है ना छोटे से नाले से जो है ना पकड़ रहे हैं। फिर कहाँ छोड़ोगे? अपने तालाब में नहीं। तो दोस्तों इधर जो ये देखें बहुत सी मछलियाँ यार, ये देखें ये बड़ी है भाई। इसको निकालो ना जरा, बाहर निकालो इसको। ये देखें दोस्तों ये कितनी बड़ी है। ओ भाई यार ये गई ये अबे यार सारी जा रही है। तो दोस्तों इधर जो ना पानी बिल्कुल खत्म हो चुका है। ये देखो दोस्तों कितना बड़ी है, ये देखिए। तो दोस्तों इधर ना पानी खत्म हो चुका है इधर। तो आज हम भी ना इनको पकड़ कर फिर छोड़ेंगे अपने उस स्विमिंग पूल में, जो हम ना स्विमिंग पूल है उसमें हम लोग छोड़ेंगे। तो चलो भी मैं अभी जा रहा हूँ एक जगह पर, तो कुछ देर में वापस आ जाऊँ। मुझे तो बता कर जाओ। फिर आप में को कुछ देर में मैं आकर फिर देता हूँ एक सरप्राइज। तो चलो जाओ। यहाँ से आपका ये तो दोस्तों बाइक जो है ना मैंने इधर से गुजारनी है, क्योंकि जाना है इस साइड से। तो इधर जो है ना वो बहुत ज्यादा नजदीक इधर जगह पड़ती है। अगर अपनी जो है ना इधर से सड़की से जाऊंगा ना तो फिर जो है ना मुझे लेट हो जाएगा, काफी टाइम लग जाएगा। तो इधर से जाता हूँ फिर मैं। ये कुछ नहीं, बस सरप्राइज लेने जा रहा हूँ। तो सरप्राइज क्या सरप्राइज यार कुछ देर में होगा नहीं लाभ बाढ़ तो चलेंगे। लाभ बाढ़ कहाँ से आ अरे गए? ये जाली एक और चीज है, छोटा परिंदा है, कोई छोटा परिंदा। छोटा, इसमें और कोई बड़ी चीज नहीं आ सकती? बर्ड वगैरह कोई नहीं आ सकता क्या? नहीं बड़ा बर्ड, तोते से बड़ा बर्ड कोई और हो ही नहीं सकता। शायद हो सकता है कि नहीं मकाओ प्लाम मैट का आपको कह रहा था वो हो, पता नहीं। मकाओ। तो कुछ देर में वापस आता हूँ और फिर आपको सरप्राइज देता हूँ। भाई यहाँ से आपकी बाइक। हाँ गुजारते हैं इधर। तो ये था दोस्तों अभी जो है ना। ध्यान से इधर गिर ना जाए, आराम से। हाँ यार नहीं गिरता। यार आगे नहीं चलना। ओ गया अबे गया वो गया, यार पकड़ उसको। अरे नहीं रे, खड्डे में किधर जा रहा है? अरे अबे यार यार पैर निकालना, अगला टायर उठा कर पैर रख। अरे अब सही। हाँ चलो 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 चलो। तो अभी ना दोस्तों सलीम भाई ने यहाँ से अपनी बैग गुजार ली। तो अभी जो ना जा रहा है सरप्राइज लेने सलीम भाई। सलीम भाई हमें तो बता कर जाता ना क्या सरप्राइज है। कुछ देर में मैं वापस आ जाता तो फिर आपको जो ना सरप्राइज देता हूँ। हाँ तो दोस्तों बड़ी मुश्किल से जो ना इधर से बाइक हमने जो ना इस साइड पर ले, तो अभी ना मैं चलता हूँ। अभी रुको आप, कुछ देर में मैं आ जाता हूँ और फिर आपको सरप्राइज देता हूँ। सरप्राइज जल्दी लेकर आना सलीम। तो फाइनली दोस्तों मैं ना अभी उसी जगह पर पहुंच चुका हूं। तो कल जो ना बाकी इन्होंने जो ना पैरेट हमारी पकड़ी थी, तो ये देखें अभी ये ले आए हैं। तो ये नेट में खड़ी हुई, तो इन भाई ने पकड़ी थी। तो बड़ी बड़ी मेहरबानी भाई आपकी वापस करने की, शुक्रिया आपका। तो दोस्तों अभी ना मैं वापस आ चुका हूँ अपने मिनी ज़ू के अंदर, और मैं ना अपनी ये देखें लव बर्ड फीमेल भी ले आया हूँ। ये देखें अभी आवाज़ें भी दे रही है, वो देख रही है उधर हमारे सारे पैरेट वगैरह जो है ना उधर अंदर है मास्टर केज के। तो अभी ना वसीम भाई, आसिम भाई और उन सब लोगों को बुलाते हैं और फिर जो है ना देते हैं सरप्राइज। मैं उनको कहूँगा दोस्तों कि ये जो है ना न्यू ले आया हूँ, वो हमें नहीं मिली, तो ये जो है ना और है। तो अभी ना मैं उनको बुलाता हूँ। तो दोस्तों मैंने इधर जो है ना इसको
ऊपर लटका दिया है। तो अभी ना वो आ रहे हैं लोग, तो मैं उनको बोलूँगा कि वो नहीं मिली यार। अबे यार सैड न्यूज़ है, वो नहीं मिली मुझे। वो यार उन्होंने बजरी तोता पकड़ा हुआ था, किसी और का था। बजरी तोता? हाँ तुम ले आए फिर मैं नहीं ले आया, उन्होंने कहा कि आप ले जाओ। नहीं यार तुम ले तो मैंने कहा कि हमारा तो नहीं है, मैं कैसे ले जाऊँ, इसलिए कसम से बजरी तोता था। हाँ बजरी तोता ही था यार। ओह नो शिट। हाँ ये क्या हो गया? अब बेचारी पता नहीं हमारी लव बर्ड कहाँ होगी। वो उदास बैठा। हाँ वो भी उदास बैठा हुआ तुम है। ले आए हो, तुम्हारा मुंह बता रहा है। दोस्तों कहाँ से ले आए हैं, कहीं से नहीं खुश मिले। गया। अच्छा रुको भाई, आपको सरप्राइज देता हूँ। वो नहीं मिली, लेकिन एक और चीज़ ले आया हूँ मैं। तो दोस्तों अभी ना इनको कहूँगा कि ये जो है ना मैं न्यू लेकर, ये देखो वो नहीं मिली, एक और न्यू मैं उसी तरह की बिल्कुल ले आया। वही नहीं है, वही नहीं है यार, वही नहीं है ना, छोड़ो उसको भी। वही है, छोड़ दो सही है। वही नहीं है, और ले आया हूँ यार। एक मिनट यार, एक मिनट। वही है। वही नहीं है यार, ये और है। तो दोस्तों ये तो मान ही रहे, मैं और पैसे भर कर ये ले आया, तुम लोग मान कितने ही नहीं पैसे रहे। यार? अरे यार और ना चले जाए, भाग के आ जाओ। इसको भी आजाद करते हो क्या? हाँ इसको आजाद करते हैं यार। यार ये है और, लेकिन मेरी बात मान लो वसीम भाई, हाँ ये और है, वो नहीं है, वो नहीं है, ये और है। अरे यार वही है, छोड़ने का तो पता। कहाँ है मेल, कहाँ बैठा हुआ है? ये बैठा हुआ है दोस्तों। अरे इसी वजह से जो है ना यही निकला था, और इसी की वजह से जो है ना हमारे जो है ना वो ये हमारी फीमेल भाग दी। वही है भाई, वही है, उस बंदे ने दे दी थी। हाँ तो अभी ना इसको छोड़ो, आजाद करो। वैसे यार वो लोग हैरान हो गए हैं, क्योंकि इस इलाके में पहली दफा हमने ऐसे ऐसे परिंदे रखे हुए हैं कि ये कैसी आ गई। हाँ उनका अंदाजा यही होगा, इसीलिए छोड़ो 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 यार, इसको छोड़ो ना। छोड़ती हूँ। वो मेल कहाँ बैठा हुआ है, उसके साथ छोड़ो बिल्कुल। हमारी भैया भैया नहीं छोड़ दो, मिल जाएगी। दोस्तों ये देखें अभी पकड़ लो। ये देखें, ये है हमारी लव बर्ड फीमेल। छोड़ दो, छोड़। ये चली दोस्तों, वो देखो दोस्तों, मिल भी गए, दोनों मिल गए। वो देखें और मिल भी गए। वैसे भी देख, कुछ भी ऐसे ऐसे हाँ देख अरे भाई देख, मिल गए ना। हाँ, मिल गए। देखो दोनों योर साथ बैठ रहे हैं दोस्तों, वो देखे ना। असल वो में देखें। जब ये उड़े थे ये भी साथ हो गए। हाँ साथ तो थे ना। भाई, तो वो देख कैसे वो female फार्म साथ हाउस जा- में था, वो फार्म हाउस में था, और वो जो फीमेल वो उधर थी। तो पता नहीं ये दोस्तों वो कैसे मिल देखे, गया। दोनों को दोनों जो है हमारे जो लाभ बैठा ना वो साथ साथ बैठ चुके हैं। वो देखे जहाँ बैठते हैं अभी साथ बैठते एक हैं। साथ। तो जो हमारा मेल जो ना बहुत ज्यादा परेशान था, तो वो हर वक्त आवाजें लगाता रहता। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो फीमेल है ना वो हमें मिल वो गई। हमें जो है मिल गई। नहीं तो भाई इसी सुराख की अभी वजह आ से चुकी ये है। गई है। अब इसका कुछ करो। इसी से निकली है ना, हाँ इसी से नहीं। तो ए इसका इधर कुछ से करते हैं। हाँ इधर से शायद निकली इधर से होगी। निकली होगी मेरे ख्याल। तो खैर दोस्तों इसको भी बंद करते हैं। तो अभी चलते हैं बाहर, चलो भाई। तो दोस्तों अभी ना हमारा टाइम हो चुका है बकरियां बाहर चराने का। तो ये देखें वसीम भी अभी जो है ना उधर फार्म हाउस से अपनी बकरियां शुमा वगैरह सब चीज़ें लेकर बाहर निकाल रहे हैं इनको। हाँ भी वसीम भी कहाँ लेकर जा रहे हैं इनको? यार ऐसे यहाँ पर हाँ तो दोस्तों अभी ना इन सब बकरियों वगैरह को छोड़ दिया है वसीम भाई ने। तो अभी ना ये इधर अपना पेट वगैरह भर लेंगे, और हमारी गाय वगैरह जो है ना वो देखें वो खड़ी है, और उनके दरमियान वो पीछे रह देखें गई। बकला देखो आया हुआ है। ये देखो चिंटी हमारी ये आ गई। तो दोस्तों हमने अपनी जो बकरियां वगैरह ना ये देखें इधर जो है ना हम लोगों ने छेड़ी हुई हैं, ये देखें। और वसीम भाई वो देखें वो जो है ना इधर से लकड़ियाँ काट रहे हैं। तो ये जो है ना घास वगैरह जो है ना इधर से हम लोगों ने वैरान कर दिया। तो अभी ना इधर इस जगह पर जो है ना न्यू घास काश्त करेंगे, और अपनी बकरी और जो है ना गाय वगैरह और बुलबुल बादशाह के लिए। तो अभी इस जगह को खाली कर रहे हैं बिल्कुल, फिर इस पर जो है ना हल वगैरह चलाएँगे, और जो है ना फिर न्यू घास इधर काश्त करेंगे। और दोस्तों हमारे गांव में जो है ना तमाम के तमाम फसल अभी पक चुके हैं। तो ये देखें ये मुंजी का फसल है, हर तरफ मुंजी मुंजी है, ये देखें। तो अभी ना ये भी पक चुका है। तो कुछ दिनों में जो है ना 5-7 दिन में इधर से ये फसल वगैरह भी जो है ना कटवाना स्टार्ट हो जाएंगे। और दोस्तों ये पौधा आप देख रहे हैं, तो इसका नाम जो है ना मुझे लाजमी कमेंट में बताना है। तो ये कौन सा पौधा है? ये देखें, ये गाँव में ना अक्सर हर जगह पर पाया जाता है। तो इसका नाम जो है ना लाजमी हमें कमेंट में बताना है, लाजमी। और दोस्तों हमारा जो ये नाला गुजरता है ना छोटा सा गांव में, तो इसमें अब पानी जो है ना अभी ख़त्म हो गया। तो सुबह आसिम भाई जो है ना इधर से मछलियाँ वगैरह पकड़ रहे थे। तो अभी भी मैं देख रहा हूँ कि इधर से काफ़ी सारी मछलियाँ जो है ना इधर से गुजर कर जा रही हैं। तो इस जो है ना मौसम में मछलियाँ जो है ना बहुत ज़्यादा होती हैं, और ऊपर जो है ना वो फिर जंप करते हैं। तो बहुत सारे लोगों ने जो है ना नहरों वगैरह पर जो है ना जाल वगैरह भी लगाए होते हैं। तो बहुत ज़्यादा मछलियाँ जो है ना पकड़ते हैं इधर से। तो दोस्तों आज के वीडियो का करते हैं यहाँ पर इख्तिताम। तो उम्मीद है कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारे यूट्यूब चैनल विलेज वाइब को सब्सक्राइब कर दे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय।